पीछे बच्चे कैसे लेके जा रहे हैं आंटी। कोई तो ध्यान रखो, गिर विर जाएगा तो फिर खुद ही रोगे। छपरी राइडर, छपरी राइडर। बस एक बार टोटल देना है, मुंडिया घुमा डालेंगे हम तो। तुम्हारी मुंडियों पे हमारा राज है। पलट। तो एक वीडियो बना के आते हैं, गोप्रो में मैक अडेप्टर लगाया, हम चेक करके आते हैं कि कंप्लीट वर्क कर रहा है कि नहीं। एंड थोड़ा एंगल मैंने नैरो रखा, ऐसे फिर से एक बार हाईवे पे लूँगा। देख सकते हो भाई, खाली होटल देना है गाड़ी अपनी, बिल्कुल खतरनाक यार। एंड ये सेकंड ब्लॉग शूट कर रहा हूँ, फर्स्ट ब्लॉग में थोड़ा वॉइस में प्रॉब्लम आ गया था। कॉल आ रहा है, आगे आगे रिसीव करता हूँ जिसका कॉल आ रहा है। एंड ये वाली रोड थोड़ा सर्विस रोड है, थोड़ा बिजी रहती है, तो यहाँ से थोड़ा देख के निकलना पड़ता है क्योंकि फ्लैट भी है। एंड अभी कॉल आया था, फिर से अपने खाली मार्केट में लेना है, मार्केट से रिटर्न अपने शॉप पे जाना है और वॉइस चेक करेंगे। इतना दूर से हॉर्न बजाता है, ये ठोकर आ गया कोई। एंड ये भी देख सकते हो, ये सब टी शर्ट निकल जा रही है भाई। टी शर्ट दबा के रखूँ कि क्या क्या दबा के रखूँ? आगे का सीन दिखा क्या आपको लोगों को? हाँ, थोड़ा सा सही सेट करें। यहाँ से राइट टर्न, पीछे मिरर नहीं है तो मैं देख नहीं पाता हूँ, बाकी थोड़ा सा वाइड करना पड़ेगा मुझे कैमरा एंगल, क्योंकि बहुत ही नैरो दिख रहा है। ये वाइड एंगल कंप्लीट है, तो अब तो पूरा कंप्लीट दिख रहा होगा। एंड थोड़ा सा और ऊपर कर देता हूँ, खाली मीटर दिखना चाहिए बाइक का। ये जेब्रा टी शर्ट क्या पहने हैं भाई, अरे उसको पीछे करता हूँ। ये हो गया पीछे जेब्रा। एंड यहाँ से राइट टर्न लेना है। एंड यहाँ पे आज मेरे को लगता है कि बहुत ज़्यादा भीड़ होगी क्योंकि फर्स्ट नवरात्र है ना, इसकी वजह से। यहाँ पे पब्लिक से मेरे को देखिए, पता नहीं कौन आ गया, ये एलियन बन गया, ये कैमरा लगा के। एंड कोई ना, मैंने ब्लैक वायर भी डाल के रखा है तो कोई मुझे देखता नहीं पाएगा। बस खाली पीछे से टी शर्ट में ऊपर होनी है तो पोपट हो जाएगा अपना खुद का ही। ये सॉन्ग GT250 आर के मजे कुछ हो रहे हैं। हाँ, इन लोगों की 250 सेगमेंट है, VP नहीं मिला है। जिस दिन इनलाइन 4 आएगा ना भाई, उतना हल्का मचाएंगे अपने इसी एरिया में। देख सकते हो भीड़ है बहुत। अभी तो कुछ नहीं है, 5 बजी है आई थिंक, नहीं 6 बजने वाले हैं, तो इतना भीड़ नहीं है। लेकिन अभी थोड़ा देर और होती है ना, भीड़ हो जाएगी मार्केट में। तो देख सकते हो पीछे बच्चे कैसे लेके जा रहे हैं आंटी। कोई तो ध्यान रखो, गिर गिर जाएगा तो फिर खुद ही रोगे। ओहो, एक और कोई आया पीछे से, छपरी राइडर, छपरी राइडर। ये होते छपरी राइडर, एक बाइक पे देख के पीछे से आ जाते हैं। यू नो डैट, हम कोई छपरी नहीं है। देखो जल्दी जाने देंगे। एंड ये वो छपरी तो जान में घुसे है क्या, हॉर्न बजाए जा रहे हैं, मान में घुसे। बस एक बार टोटल लेना है, मुंडिया घुमा डालेंगे हम तो। तुम्हारी मुंडिया पे हमारा राज है। ये देखो भाई, ये तो
बाप को कुछ पड़ी नहीं है बच्चे की। ट्रैफिक में ना फट के हाथ में आ जाती है। हॉर्न देने वाला ना पीछे से हॉर्न ऐसे बजा जैसे उनको लाइट पकड़नी है। एंड ये मीठा है। ओ भाई डन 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 झूलो झूल पलट। वॉइस भी पूरा चेक हो गया भाई, वॉइस कंप्लीट आई है। एंड कैसा ब्लॉग लगा? छोटा ब्लॉग है, यही इस एरिया का है, हमारे एरिया का ही। तो अब जो नेक्स्ट ब्लॉग होगा वो आउट ऑफ माई एरिया, मतलब कि बाहर का होगा, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। बस आप लोगों को सपोर्ट चाहिए, ऐसे ही कंटिन्यू वीडियो आते रहेंगे 1000 दिन तक। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। ये डे 6 था, डे 1000 चैलेंज का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।